फाइनली ट्रैकिंग के लिए निकल गए हम लोग। थोड़ा डिले हो गया क्योंकि बारिश हो गया था रात को। थोड़ा टाइम के बाद अब हम लोग निकले हैं। लेट्स सी कैसा होता है ट्रैकिंग हमारा। और व्यू देख रहे हैं, क्या मस्त व्यू है। बहुत एक्साइटेड हूँ मैं ट्रैकिंग के लिए, तो देखते हैं कैसा होता है।